नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना डॉक्टर पाल मदान अपने YouTube चैनल हेल्थ हार्बर के थ्रू आपसे रूबरू होने जा रहा हूं। दोस्तों, जो आज मेरा विषय है, टॉपिक है, वो है तुलसी। एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। तुलसी क्यों महत्वपूर्ण है, इसकी क्यों पूजा की जाती है, इसकी तस्वीर क्या है, इसकी प्रकृति क्या है, इसके कितने प्रकार होते हैं, इसे विशेष बात, इसे लेना कैसे चाहिए, इसके लाभ क्या हैं, इसकी हानियां क्या हैं और सावधानियां। इन छोटी छोटी बातों को मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन इसके लिए आपको मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक जुड़ना पड़ेगा। दोस्तों, अब मैं शुरू करता हूं बात। ये तुलसी आपके सामने है। तुलसी को हिंदू धर्म में पूजा जाता है। हिंदू धर्म में पूजा जाता है इसे क्वीन ऑफ हर्ब्स बोलते हैं, यानी कि जड़ी बूटियों की रानी। से जीवन का अमृत है ये। छोटी सी बात बता दूं आपको, जब ये ताजमहल, जो कि एक धरोहर है, हमारे पुरातन धरोहर है हमारे पास, इससे लगा, इसको खतरा लगा, तो वैज्ञानिकों ने और पर्यावरण जो विशेषज्ञों ने इसके आसपास 10 लाख के आसपास उन्होंने तुलसी के पौधे लगाए। इसका इतना महत्व है दोस्तों। तुलसी के अगर आप रहते हैं, इसके संपर्क में, निरंतर संपर्क में आते हैं, तो आपकी बॉडी इम्यूनिटी बढ़ती है। तो इसलिए हिंदू धर्म में इसकी पूजा की जाती है। मैं छोटा सा एक वक्तव्य बताऊंगा बीच में। बाबा रामदेव जी का मैं कहीं सुन रहा था, तो उन्होंने कहा, भाई मैं बड़ी बड़ी कोठियों में जाता हूं, मैं किसी के घर गया तो बाहर एक तुलसी का पौधा सजाया हुआ मेन गेट के पास अंदर एंट्रेंस में लगाया हुआ था। तो मैंने उनको पूछा, भी क्या? कहते हम इसकी पूजा करते हैं। अरे मैंने कहा, बेवकूफ़ो, ये बाबा रामदेव जी शब्द मैं बोल रहा हूँ। अरे बेवकूफ़ो, ये पूजा करने के लायक नहीं है, इसका प्रयोग करो। इसके अंदर इतने औषधीय गुण हैं कि आप दुनिया भर के इसके अंदर, इसलिए इसकी पूजा की जाती है, ना कि इसको बाहर रख के इसकी पूजा करो। इसको प्रयोग करो। आओ मैं बताऊंगा इसको प्रयोग कैसे करना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं इसके प्रकार कितने। वैसे तो कई प्रकार होते हैं, लेकिन जो मेन है वो 3 प्रकार होते हैं। ये आपके सामने ये रामा तुलसी है, जिसके पत्ते हरे होते हैं आपके सामने, और इसी के अंदर आपको ये श्यामा तुलसी नजर आएगी। इसके पत्ते जो होते हैं वायलेट, हल्के से वायलेट रंग के होते हैं। और एक वन तुलसी होती है। आप हमारे घर में देख रहे हैं, हमने सारे पौधे हटा के इधर नजर मारना, हमारे आप दूर दूर तक नजर मारिए, इधर भी आपको सिर्फ और सिर्फ तुलसी नजर आएगी। हमने इसे तुलसी वाटिका बना दिया है। ये देखिए, यहाँ भी आपको रामा और श्यामा, तो ये श्यामा यानी कृष्ण तुलसी बोलते हैं इसे। इसका औषधीय गुण ज्यादा माना जाता है। तो दोस्तों, मैं आता हूँ इसकी प्रकृति। इसकी जो तस्वीर है वो थोड़ी सी गर्म तस्वीर होती है, इसलिए गर्मियों में से कम लिया जाता है। वैसे तो इसका जो पीएच वैल्यू, यानी कि इसका क्षारीय गुण है, इसके अंदर एसिडिटी वालों को इसे लेना चाहिए, लेकिन एक ध्यान रखेंगे, इसकी मात्रा थोड़ी सी सही होनी चाहिए। ज्यादा मात्रा में ना लें, उसका नुकसान हो सकता है। मैंने आपकी तस्वीर बता दी। अब इसे लेना कैसे चाहिए? पहले लेना कब चाहिए? आप इसे सुबह लें, सुबह के समय लें। जब आप इसे सुबह के समय लेंगे, इसका फायदा ज्यादा। खाली पेट ले सकते हैं आप इसे, 3-4 पत्ते खाली पेट लें। ये तो सुबह का हो गया। पत्तों को अच्छी तरह धोके, चबा के, हल्का सा चबाए, ऊपर से पानी ले लें। इसका ध्यान, एक बात और बता दूं, शायद बहुत कम लोगों को पता होगा, इसके अंदर एक मर्कुरियल इफेक्ट होता है, मर्करी का इफेक्ट होता है, जो कि हमें नुकसान दे सकता है। इसलिए इसको ज्यादा चबाना नहीं चाहिए, हल्का सा चबा के ऊपर से पानी से ले लें, या निकल जाए वो ले लें। एक बात, अगर जिनका पेट खराब रहता है, वो इससे आप खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, पेट के बराबर, यानी पेट की तकलीफ हो, खाना खाने के बाद इसे ले लें। दूसरी बात, जिनको माइग्रेन की बीमारी रहती है, जिनको सिरदर्द की बीमारी रहती है, वो इसका काढ़ा बना के ले सकते हैं। वो काढ़ा कैसे बनाना है मैं आपको वो बताता हूँ। जिनको नजला, जुकाम, खांसी रहती है, वो भी इसका काढ़ा बना के ले सकते हैं। तो आप इसे एज इट इज, हरी तुलसी भी ले सकते हैं। आप इसका काढ़ा बना के, काढ़ा कैसे बनाना है, इस तुलसी को आप किसी छायादार जगह में इसको सुखा लें। सुखाने के बाद इसका पाउडर बना लें, और जैसे हम चाय बनाते हैं, उसमें चाय पत्ती डाल के इसके अंदर 2-3 चम्मच
तुलसी के पाउडर के डाल दें और आपका काढ़ा तैयार हो जाएगा। उस काढ़े को आप खांसी के लिए, जुकाम के लिए, नजले के लिए, जिनको पुरानी से पुरानी माइग्रेन रहती है, सिर दर्द रहता है, उसके लिए ले। तो मैं फायदे पे आ गया, ये मैंने आपको फायदे बता दिए। इसके अलावा ये इसके अंदर एंटी कैंसरस इफेक्ट है। इतनी बढ़िया तुलसी इसके अंदर इसके इफेक्ट है, इसके अंदर एंटी कैंसरस इफेक्ट है। तो इसके अंदर आगे हम जाएं तो डिप्रेशन के लिए बहुत बढ़िया है। जिनको डिप्रेशन रहती है उनके लिए बहुत बढ़िया है। उन्होंने 2 बार यानी सुबह और शाम 8-10 पत्ते सुबह ले, 8-10 पत्ते शाम को ले। जिनको डिप्रेशन, उसके लिए बहुत बढ़िया तुलसी है। जिनको बीपी की प्रॉब्लम है वो ले इसे, बीपी वालों के लिए बहुत बढ़िया है दोस्तों। इसके अलावा आपके यानी तुलसी के आपके चमड़ी के ऊपर, स्किन के ऊपर बहुत बढ़िया इफेक्ट है। इसमें एंटीबायोटिक इसके इफेक्ट है। इसको आपने लगाना कैसे, थोड़ा तिल का तेल लें, इसको बीच में घिस के और अच्छी तरह पत्ते इसका जो रस निकाल लें, चमड़ी पे लगाएं। अलग अलग तरह के रोग इससे ठीक होते हैं। चेहरे पे आप इसे लगा सकते हैं। एंटीबैक्टीरियल इफेक्ट इसके हैं, इसके अंदर है। इसके अलावा मैंने बता दिया आपको, बॉडी इम्यूनिटी बढ़ती है। बॉडी इम्यूनिटी बढ़ती है, इससे आप नियमित रूप से लें। इसके वातावरण में रहें, क्योंकि जिस वातावरण में तुलसी लगाई जाती है वहां ना तो मच्छर आते हैं, यानी कि गंदगी से दूर भागती है। यानी मच्छर मक्खियों से बचने के लिए, वातावरण को शुद्ध करने के लिए अपने घरों में तुलसी जरूर लगाएं। इसके अलावा इसके और जो इफेक्ट मैं कहूँ, आंखों के लिए बहुत बढ़िया तुलसी। अगर आप इसका नियमित रूप से इसका यूज करते हैं उसके लिए बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों, इसके अलावा भी और बहुत इसके फायदे हैं, ये मैंने आपको बता दिया। अब इसके नुकसान क्या है या विशेष रूप से सावधानियां क्या है, क्योंकि ये खून पतला करती है, तो इसलिए जो लोग दवा ले रहे हैं उस खून पतला करने की, वो संभल के लें या ना लें। पहले मैंने इसके बता दिया, इसकी तासीर जो है थोड़ी सी गर्म होती है, इसलिए गर्मियों में इसे कम लें। जिनको एसिडिटी की प्रॉब्लम है वो इसे कम लें, और बीपी वाले बंदे भी लें जरूर, लेकिन ध्यान रखें विशेष रूप से जिनको शुगर की प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि जिनको हाइपोग्लाइसेमिया यानी जिनको शुगर कम हो जाती है तो वो ध्यान संभल के लेंगे। तो दोस्तों, ये छोटी छोटी, हाँ एक और बात, जब मदर्स जो लैक्टेटिंग मदर्स होती है, यानी जब मदर दूध पिला रही बच्चे को, उस समय भी इसके संभल के ले। तो ये मैंने आपको शुरू से लेके इसके प्रकार बता दिए, लेने की विधि बता दी मैंने, किसने लेना है किसने नहीं लेना है, तुलसी के बारे में बता दिया, और इसकी महत्ता क्या है वो मैंने आपको बता दिया। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज का जो मेरा टॉपिक है आपको पसंद आया होगा, और मैं उम्मीद करता हूँ जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरा अनुरोध भी है कि वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते रहेंगे अलग अलग इस तरह की अलग अलग वीडियो पर। बाय बाय।